So this is the next chapter, that is the kingdom planting. First of all, we should recall back our concept of the five kingdoms that were given by the R.H. Whitaker. If you remember, R.H. Whitaker gave us five kingdoms, right? What were those five kingdoms? First was Kingdom Monera. Second, Protesta. Third, Kingdom Fungi. This is the fourth one, Kingdom Plantae, and the fifth one, that is Kingdom Animalia. It's the fourth chapter. Okay. So this is a fourth kingdom according to the Whitaker. And when we see about the characteristics of this, मतलब अगर हम इनके characters की बात करें, तो characters में हमने क्या देखा कि there are certain characteristics like which were decided by Whitaker. Like number one, these are the eukaryotic organisms. ठीक है. Number two, these are multicellular organisms. Number three, they behave as producers. And number four, their mode of nutrition is always autotrophic. That is, being green in color, they will be always, you can say, produce their food, that is, synthesize their food with the help of photosynthesis. Okay? So that is kingdom planting, right? So those are the general features. Coming to the classification of this, kingdom plantae is further divided into the five of the subdivisions, not subdivisions, it's divisions. Five divisions of kingdom plantae are there as its classification. So general characters are clear, first of all. General characters. Anji, the cells are also made up of the cell wall. Yeh bhi iska ek general feature hai. Okay. Coming to the classification part of this, it is of made up of the five divisions. And the five divisions are, number one, division Thallophyta. Keep on writing this. लिखो ये table बनाओ. This is Thallophyta. Second is Bryophyta. Third is Pteridophyta. Fourth is Gymnospermy. And last is Angiospermy. Okay, so these are the five divisions of kingdom plantae, that is Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnospermy and Angiospermy. Thallophyta, as the name says, thallo means bearing, thallus like structure. ठीक है, यहाँ पे इस चैप्टर में बेटा जैसे हमने पहले किया था, you remember fungi से from kingdom Protista as well as Monera, all the three kingdoms which we have studied, we'll be studying all the groups and their characters along with the examples, right? No diagrams, but the only one part, that is alteration of generation, having the flow charts, that will be at the end, last mein. ठीक है, that is at the last part after this angiospermy ke baad mein, that is a separate, you can say, topic. And no diagrams again from the classification part. Coming to this, but identification can be there. Identification of the organism, because you are going to get your MCQs as from this chapter as well. You'll be getting some kind of the question like identify the organism and to which group it belongs. And you are having the four options as the name is, let's say, Agaricus and Kingdom Fungi. Agaricus, Kingdom Plantae. Or something else, Mucor, Kingdom Fungi. Aisa karke matlab aapko dal denge options mein, and you have to identify it. Right, so this is sometimes you get it in the form of these type of the MCQs, or you can also get it in the form of the match the columns. है ना, simple दो तीन photos दे रही हैं तो सारे के सारे इकट्ठे common character क्या है इनके अंदर, ऐसा कुछ. ठीक है, so different kinds of the MCQs can be framed from these chapters. But from this chapter, photo identification is very very important. ठीक है, photo identify बहुत ज़्यादा important है. Okay, so starting with the first division, that is division Thallophyta. As the name says, this is division Thallophyta. Thallophyta means they show thallus-like organization. What do you understand by the thallus-like organization? These are showing thallus-like organization. As for fungi, we used to say they show thread-like organization. Means their main body is consisting of thread-like structures. ठीक है, तो वो जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हैं वो क्या थे, हाइफे इन फंजाई. बट हेयर इन दिस केस दीज आर द थैलेस लाइक ऑर्गेनाइजेशन,
The thallus is the main body. What do you understand by the thallus? In plants, when you read the word plant, है ना, आपके माइंड में प्लांट का एक ही पिक्चर आता है, एंड दैट इज व्हाट दैट माइट बी हैविंग सम स्टेम काइंड ऑफ अ स्ट्रक्चर, रूट्स एंड द लीव्स एंड द फ्लावर्स एंड द फ्रूट्स एंड एवरीथिंग. ठीक है, वो वाला स्ट्रक्चर आता है ना माइंड में, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है. दीज आर नीदर हैविंग द स्टेम नॉर द रूट्स और द लीव्स, कुछ नहीं है इनके पास. दे आर ओनली हैविंग अ रैंडम सा ग्रीन सा एक थैलस लाइक ऑफ स्ट्रक्चर है. ठीक है, यानी इट इज ओनली यू कैन से ग्रीन शीट, शीट के जैसा स्ट्रक्चर. ठीक है, जो सिर्फ इस तरह से मैं जैसे अपना पाम बना रही हूँ, तो ऐसा एक स्ट्रक्चर पड़ा है जिसमें ना रूट्स है, ना स्टेम है, ना लीव्स है, बस एक ऐसा एक्सपेंडेड इरेगुलर सा पार्ट है. दैट इज थैलस एंड इट इज थिन लाइक अ शीट. ठीक है, एक थिन स्ट्रक्चर शीट के जैसा. सो दैट इज, दिस इज थैलस. सो थैलस लाइक ऑर्गेनाइजेशन मीन्स हैविंग नो स्टेम, नो रूट्स एंड नो लीव्स. जब ये सारा कुछ है ही नहीं इसमें प्रेजेंट, जब ये सारी चीजें प्रेजेंट ही नहीं है इसके अंदर, थैलस लाइक ऑर्गेनाइजेशन है, स्टेम रूट लीफ है नहीं है, देन हाउ इज इट परफॉर्मिंग इट्स रोल. द थैलस इटसेल्फ इज ग्रीन इन कलर. यू राइट द फर्दर फीचर्स. दे ऑल्सो शो द ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. सो वट इज द ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन फॉर द थैलोफाइटा एज वेल? इट इज दे आर ऑटोट्रॉफिक इन देयर मोड ऑफ न्यूट्रिशन बिकॉज दे आर ग्रीन इन कलर. The thallus that is green in color, and where is it found? The common name given to the members of thallophyta, that is algae, काई. सुना है काई के बारे में? कहाँ grow करती है? Where can you find algae? Mountainous region, इतनी दूर क्यों जाना? आपके घर में काई लगती है. घर में काई लगती है जहां पे गीला रहता है, जहां पे मॉइस्चर रहता है, पानी अगर टपकता है कहीं पे, इफ देयर इज समवेयर लीकेज ऑफ द वाटर, और इफ देयर इज एन एरिया जहां पे स्टैग्नेंट वाटर खड़ा रहता है आपके घर में या आपके आसपास, घर के आसपास कहीं पे, देन यू कैन विजिट दैट पर्टिकुलर एरिया एंड यू कैन सी वॉल्स पे, मॉइस्ट वॉल्स पे, मॉइस्ट ग्राउंड पे. ठीक है, ग्रीनिश कलर का ये जो थैलस है वो बना रहता है. ठीक है, दैट इज एक फोल्डेड सा स्ट्रक्चर ग्रीनिश कलर का ऐसा लगा रहता है. दैट इज टू द मॉइस्टी एरियाज, मे बी मॉइस्ट वॉल्स, मे बी मॉइस्ट फ्लोर्स एंड एनीथिंग लाइक दैट. इवन कई बार आप देखेंगे कि फ्लोर्स के बीच में सिर्फ वो जो दरारें होती हैं ना बीच में, वॉल्स के बीच में, ईंटों के बीच में जो दरारें आती हैं, वहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा रहने की वजह से सिर्फ वहाँ वहाँ पे ग्रीनरी सी आ जाती है. सो दैट इज ऑल दैट इज कॉल्ड एज एल्गी. दैट इज एल्गी, काई. इन जनरल वी कॉल इट एज काई. आपको नहीं पता होगा, आप अपने पेरेंट्स को, मदर को पूछ के रही ना करते, शी विल टेल यू दैट वेयर इन द एरियाज ऑफ द हाउस और आउटसाइड द हाउस देयर इज काई. ठीक है, उनको पता होगा काई कहाँ पे है. सो यू कैन सी दैट एंड इट इज ऑलवेज अ मॉइस्टी एरिया वेयर इट इज फाउंड. ओके, सो दीज स्ट्रक्चर्स डू नॉट हैव द स्टेम रूट ऑफ द लीव्स. दीज स्ट्रक्चर्स बिकॉज दे आर नॉट हैविंग एनी हाइट, कोई हाइट नहीं है ना, ना तो अंडर द ग्राउंड हाइट है, ना तो अबव द ग्राउंड हाइट है. जब हाइट ही नहीं है तो वैस्कुलर टिश्यू भी नहीं होगा इनके अंदर, ज़ाइलम फ्लोएम एब्सेंट है. ठीक है, सो राइट डाउन नेक्स्ट फीचर, दैट इज दे डू नॉट हैव द वेस्कुलर टिश्यू एज वेल. वेस्कुलर टिश्यू क्या होता है? व्हाट इज वेस्कुलर टिश्यू? जाइलम एंड द फ्लोएम. जाइलम एंड द फ्लोएम विल आल्सो बी एब्सेंट हियर. एंड हाउ डू दे कंडक्ट द वाटर देन? कैसे कंडक्ट करेंगे पानी? सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इज ओके, बट दे विल बी जस्ट थ्रू द डिफ्यूजन. मैंने क्या बोला अभी? मॉइस्ट वॉल है, उसके ऊपर ऐसा थैलस लगा हुआ, तो उसके पास बहुत ज्यादा एरिया ही नहीं है कंडक्शन के लिए. उसने सिंपल अपनी पूरा एरिया से सारे सेल्स ने सीधे ही वाटर डिफ्यूज करना है अराउंड द लेयर. ठीक है, सो दैट इज थ्रू डिफ्यूजन. वेरी सिंपल प्रोसेस इज दे यूज टू गेट द वॉटर इन. राइट नाउ नेक्स्ट इज, बिकॉज वी आर सेइंग दैट दीज आर फोटोसिंथेटिक, दे आर फोटोसिंथेटिक नो डाउट, दे डू हैव द क्लोरोफिल, बट क्लोरोफिल इज ऑल्सो ऑफ फाइव टाइप्स. ठीक है, पांच तरह की क्लोरोफिल्स होती हैं. व्हाट आर द फाइव टाइप्स ऑफ द क्लोरोफिल्स? क्लोरोफिल ए, बी, सी, डी एंड ई. देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ द क्लोरोफिल्स फाउंड इन द ऑर्गेनिजम्स ऑफ प्लांट्स. क्लोरोफिल ए इज नोन टू बी अ यूनिवर्सल क्लोरोफिल विच विल बी फाउंड इन ऑल. फर्दर विल बी रीडिंग अबाउट और विल बी स्टडिंग अबाउट द सब डिविजन ऑफ दिस ग्रुप. दैट इज इनकी आगे तीन क्लासेस हैं. That is chlorophyce, phaeophyce and rhodophyce, red algae, brown algae and green algae.
तो उनके बारे में जब हम पढ़ेंगे, यू विल सी दैट दीज आर हैविंग डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ऑफ द क्लोरोफिल्स, राइट, अलोंग विद दिस पिगमेंट. दिस इज अबाउट द पिगमेंट्स. ये जो नेक्स्ट पॉइंट हम लिख रहे हैं, दैट इज अबाउट द पिगमेंट्स विच इज फाउंड इन द प्लांट्स. दे लुक लाइक ग्रीन बिकॉज दे हैव मोर प्रपोर्शन ऑफ द ग्रीन पिगमेंट, दैट इज क्लोरोफिल, इन कंपेरिजन टू द अदर पिगमेंट्स. अदर पिगमेंट्स कौन से हो सकते हैं? प्लांट्स में आपको कलर्स नजर आते हैं, जैसे मैंने अभी बोले तीन नाम, दैट इज अ ब्राउन एलगी, रेड एलगी, ग्रीन तो है ही है, ब्राउन और रेड भी है, ठीक है. तो जो रेड एलगी है, ब्राउन एलगी है, ये कलर्स किसकी वजह से आते हैं? देयर आर सर्टन ऑफ द पिगमेंट्स, वी कॉल देम एज कैरोटीनॉइड्स, ज़ेंथोफिल्स, विच आर एसोसिएटेड टू प्रोवाइड द कलर टू द प्लांट. The carotenoids, they are usually to provide the yellowish to reddish tinge of the colors to the plants. Carotenoids, ठीक है, less than yellow or more than dark than red, that is all provided by the xanthophyll. Less than yellow तो बिल्कुल whitish में ही चला जाएगा, darker colors, they are provided by the xanthophyll. Carotenoids, they are to provide the reddish coloration. Carotenes जो हैं हमारी, they have been cured their name from the carrot. ठीक है, डक्कस करोटा, तो वहां पे वो रेडिश कलर जो है, दैट इज बिकॉज ऑफ द कैरोटीन, दैट इज कैरोटेनॉइड्स एज द पिगमेंट्स, सो आर आल्सो प्रेजेंट इन द प्लांट्स. यू नो सम प्लांट्स व्हिच आर हैविंग द कलरफुल लीव्स, पता है, मैंने दिखाया भी था उस दिन व्हाइट वाला आपको, उसमें ही एक पिंक कलर भी आता है, वो यहाँ नहीं है, खैर, दैट इज समथिंग एल्स, दैट इज अ एंजियोस्पर्म, इट इज नॉट एन एलगी, इट्स नॉट अ थैलोफाइटा, बट व्हाट वाज द नेम ऑफ दैट प्लांट? हाँ जी, विल कंटिन्यू दिस फर्दर टुमारो, लेकिन मुझे नाम बताइए उसका, प्लांट का क्या था.